हेलो एवरीवन, कैसे आप सब लोग। आज का दिन है अगस्त 12 2019 और पूरे भारतवासियों को आज के ईद का हार्दिक मुबारक। तो एक नए जोश और उमंग के साथ शुरू करते हैं ये नया हफ्ता। तो चलिए देखते हैं कि आज के द हिंदू एडिटोरियल में कौन से टॉपिक है। तो ये जो पहला टॉपिक है इस बेस्ड ऑन जो क्रिकेट में डोपिंग होते हैं या अलग अलग जो ड्रग्स के लिए जो प्लेयर्स को बॉयकॉट किया जाता है, तो इसमें यहाँ पे एनालिसिस किया गया, इसको आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो टॉपिक है इसमें जो पार्लियामेंट में अलग अलग जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिल इस बार पास हुए हैं, पारित हुए थे। तो ये रिकॉर्ड 28 बिल्स जो इस बार पार्लियामेंट में पारित हो गए, तो इसको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है ये हांगकांग में जो प्रोटेस्ट हाल ही में चल रहे थे 2 महीने से पहले, उसके रीजंस या उसके एनालिसिस यहाँ पे दिए गए हैं, इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये देन जो पॉक्सो बिल, इसमें जो ये बोला गया है कि यहाँ पे जो बेसिकली डेथ सेंटेंस होती है, तो डेथ सेंटेंस को इतनी कड़ी सजा नहीं होनी चाहिए। उन लोग को ये रियलाइज होना चाहिए कि जो लोगों ने यहाँ पे जुर्म कमिट किया है तो उन लोगों को सजा तो देनी चाहिए, लेकिन डेथ सेंटेंस बहुत ज्यादा हो जाती है। तो इस यहाँ पे पूरी एनालिसिस यहाँ पे किया गया है, इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है यहाँ पे जो वाटर क्राइसिस के लिए जो गवर्नमेंट की जो अलग अलग स्ट्रेटेजीज है यहाँ पे मेंशन किया है, इसको आप अगर बार पढ़ भी लेंगे तो इजीली समझ जाएंगे, इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट जो यहाँ पे बोला गया है कि तमिलनाडु में एक वाटर के लिए एक अलग से ट्रेन यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है जो लगभग 2 मिलियन वाटर कैरी करेगी, तो तमिलनाडु में से वाटर क्राइसिस से रिलेटेड। तो यहाँ पे इसको मेंशन किया गया है, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। तो आज डेटा पॉइंट में सेम टॉपिक जो है पार्लियामेंट के बिल्स से रिलेटेड, कितने बिल्स पारित हुए हैं, कितने टाइम लगे, यहाँ पे जो भी एनालिसिस यहाँ पे किया गया है, तो इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। यहाँ पे बोला गया कि 17वीं लोकसभा के जो ये सेशन हुआ था ये जून 17 को हुआ था। तो लोकसभा में टोटल जो है 37 सिटिंग्स हुए थे और ये लगभग 280 घंटे से भी ज्यादा तक चली थी और ये 6 अगस्त को खत्म हुई जो लोकसभा की सेशन। और अगर देखा जाए कि राज्यसभा का जो सेशन ये जून 20 से स्टार्ट हुई थी, जो ज्वाइंट सिटिंग दोनों के, जो राज्यसभा के सेशन जून 20 को सीटिंग हुई और इसमें टोटल 35 सिटिंग्स यहाँ पे हुई थी राज्यसभा के, और ये खत्म हुई अगस्त 7 को। तो यहाँ पे ये बोला गया कि जो यहाँ पे स्पोक्स पर्सन थे, तो ये बोला गया कि लोकसभा में लगभग जो प्रोडक्टिविटी है ये 137% हुई थी, बहुत ज्यादा हुई थी इस बार। बहुत इंटरेस्टिंग है कि सबसे ज्यादा जो 1952 के बाद जो पार्लियामेंट सेशन सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव और सबसे ज्यादा बिल्स इस बार पास हुए हैं यहाँ पे। देन राज्यसभा में लगभग 103% का ये प्रोडक्टिविटी यहाँ पे दिखा गया। तो ये बोला गया कि यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव बिजनेस मतलब जितने बिल्स के लिए काम होने चाहिए था, लोकसभा में ये 46% था कि सबसे 46% जो टाइम बिल्स को रिलेटेड डिस्कशन में खर्च किया गया, और राज्यसभा में ये 51% था। ये जो एनालिसिस हम डेटा पॉइंट में भी करेंगे, यहाँ पे मेंशन किया है मैंने। तो यहाँ पे बोला गया कि टोटल जो है 40 बिल्स पास हुए हैं, तो उनमें से 33 बिल्स जो पास हुए थे ये लोकसभा में पास हुए और 7 जो अलग अलग 7 बिल ये राज्यसभा में पेश हुए। और ये जो 35 बिल जो है ये लोकसभा से पारित हो चुके थे और 32 बिल जो है ये राज्यसभा से पारित हो गए। ये इंपॉर्टेंट डेटाज है, आप लोग याद रख सकते हैं, आप एग्जाम में इसको रिलेट कर सकेंगे, एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्वेश्चन उलट कर भी पूछा जा सकता है। तो ये डेटा दिया, ये जो इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। तो इसमें बोला गया कि 30 जो बिल है ये दोनों हाउसेस से पारित हो चुके हैं। फिर इसके बाद मेन काम को क्या होता है कि इस बिल को प्रेसिडेंट के जो एक्शन की जरूरत होती है, उसके बाद ये बिल जो एक एक्ट बन जाएगी। तो यहाँ पे ये बोला गया कि लोकसभा के जो स्पीकर है ओम बिरला, तो उन्होंने बेसिकली यहाँ पे जो एक इक्विटी जो यहाँ पे मेंटेन करने की कोशिश की, भले ही कोई जो पार्लियामेंट के मेंबर हो वो किसी भी पार्टी का हो, तो इसमें डिफरेंसेस नहीं रखा गया है। सभी जो पार्लियामेंट के मेंबर से इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए, वो भले ही यंग हो या ओल्ड हो। तो यहाँ पे ये बोला गया कि 265 जो मेंबर्स है इस बार 265 ये पहली बार पार्लियामेंट में आए, उनमें से 229 जो मेल थे और लगभग
46 फीमेल में से 42 ने अपने जो यहाँ पे अपने आप को एक्सप्रेस करने को यहाँ पे अपॉर्चुनिटी उनको हासिल हुई। तो यहाँ पे ये बोला गया कि बहुत सारे बिल्स पे उन पे बहुत अच्छी सहमति मिली, जैसे कि प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स अमेंडमेंट बिल, ये देन प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेस जो पॉक्सो अमेंडमेंट बिल, तो इसमें बहुत सहमति मिली। देन कंज्यूमर प्रोटेक्शन बिल, इसमें भी मिली। देन सुप्रीम कोर्ट की जो नंबर ऑफ जजेस बढ़ाने की जो अमेंडमेंट बिल थी, इसमें बहुत अच्छी सहमति मिली। और इसके बाद से ये जो बिल है, ये बिल फ्रेम किया गया और इसको राष्ट्रपति के लिए भेजा गया था। देन यहां पे ये बोला गया कि बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे जहां पे एक डीप डिवीजन हुआ और जो संविधान या सिस्टम के लिए आलोचना भी हुई काफी, जो बहुत सारे यहाँ पे वोटिंग के दौरान प्रॉब्लम भी हुई थी। तो यहाँ पे ये बोला गया कि मुस्लिम वुमेन प्रोटेक्शन बिल, यहाँ पे भी प्रॉब्लम हुई थी, जो ट्रिपल तलाक बिल के हिसाब से ये बोला गया कि कोई भी जो अभी पुरुष है वो अगर किसी मुस्लिम महिला को ट्रिपल तलाक दिया जाएगा तो उनको 3 साल तक का सजा हो सकती है और विद फाइन भी हो सकती है। तो ऐसे बिल्स पे यहाँ पे काफी सारे क्रिटिसिज्म हुई। देन आधार एंड अदर लॉज अमेंडमेंट बिल जो थी, यहाँ पे भी क्रिटिसिज्म हुई। देन राइट टू इन्फॉर्मेशन बिल में यहाँ भी काफी सारी क्रिटिसिज्म हुई थी कि यहाँ पे ये बोला गया कि राइट टू इन्फॉर्मेशन के है जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है और जो स्टेट के और सेंट्रल के, तो उनकी जो सारी जो सिस्टम है कमांड, ये सेंटर अपने आप अपने पास में रखना चाहती है। वो कभी भी इसमें जो है उनकी जो टेन्योर है 5 साल नहीं, ये सेंटर डिसाइड करेंगे उनकी टेन्योर कितनी होगी। और पहले इनकी जो ये चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या स्टेट इंफॉर्मेशन कमिश्नर के उनके जो सैलरी जो इलेक्शन कमिश्नर के इक्वल होती थी, ये अभी सेंटर डिसाइड करेंगे। और उसके बाद भी यहाँ पे जो उनके जो बेनिफिट्स या पेंशन वगैरह जो भी मिलेगा ये सेंटर डिसाइड करेगी। देन बहुत सारे अलग अलग मुद्दे यहाँ पे कैरी हुए, जब अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन अमेंडमेंट बिल यूएपीए बिल, तो यहाँ पे भी काफी सारे बहस देखने को मिली। तो अगर देखा जाए कि कुछ कुछ बिल जो लोकसभा से पास हुए, स्पेशली जो इंटर स्टेट रिवर वाटर डिस्प्यूट्स काफी टाइम से ये चल रहा है, उसके अमेंडमेंट बिल यहाँ पे हुई। देन सरोगेसी रेगुलेशन बिल, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुई। तो इसमें भी काफी सारी क्रिटिसिज्म हुई थी कि जो भी अभी सरोगेसी जो है ये भी कॉमर्शियली यूज नहीं किया जा सकता, एल्ट्रोसिक का। और बहुत सारे यहाँ पे रूल्स प्रावधान निकाले गए कि ये जो महिला सरोगेट करेगी तो वो उनके क्लोज रिलेटिव होना पड़ेगा, ये कॉमर्शियली नहीं किया जा सकता। वो महिला की उम्र 25 से लेकर 35 की उम्र तक होनी पड़ेगी और ये महिला को शादीशुदा होना पड़ेगा, उनका एक बच्चा होना पड़ेगा और ये लाइफ टाइम में सिर्फ एक बार ही सरोगेसी कर सकती है। ऐसे कुछ सारे बहुत सारे यहाँ पे नियम प्रावधान लागू किए गए। तो जो ट्रांसजेंडर पर्सन प्रोटेक्शन राइट्स बिल, ये भी इंट्रोड्यूस किया गया लोकसभा में। देन डीएनए टेक्नोलॉजी यूज्ड ऑफ एप्लीकेशन रेगुलेशन बिल, यहाँ पे भी इंट्रोड्यूस किया गया। लेकिन इस पे ये बोला गया कि इस पे एक वाइडर एंड क्लोजर डिस्कशन की बहुत जरूरत थी, जिसमें ये खत्म करना इंपॉर्टेंट नहीं, इसमें जो इम्प्लीकेशंस या इंपॉर्टेंट चीजें थी ये डिस्कस करनी चाहिए थी, क्योंकि एक भी बिल में एक बार भी पार्लियामेंट्री कमेटी की डिसीजन या पार्लियामेंट्री कमेटी की यहाँ पे सहमति नहीं लिया गया था। तो ये बोला कि सबसे जो इंपॉर्टेंट बिल है, जैसे कि जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन बिल 2019, जो राज्यसभा में अचानक से यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया, तो ये एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक पूरे दुनिया में अभी फैल गया, कि जिसमें ये बोला गया है कि लास्ट वर्किंग डे लोकसभा में इसको पारित कर दिया गया। तो इसमें यह बोला गया कि आर्टिकल 370 को यहां पे हटाया गया। तो आर्टिकल 370 बेसिकली क्या करती थी, जम्मू कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस देती थी, जम्मू कश्मीर स्टेट को। तो उसके हिसाब से जम्मू कश्मीर में उनके अलग से लॉ होते थे, उन लोग को अपने पास अपने कॉन्स्टिट्यूशन होते थे, उन लोग के पास अपने फ्लैग होते थे। तो ये कंप्लीटली हटा दिया गया और इसके साथ आर्टिकल जो 35A है ये भी हट चुका है, जिसके हिसाब से वहां पे जो डुअल सिटीजनशिप या कुछ भी सिस्टम को यहाँ पे हटा देगा। और उसके बाद जो जम्मू कश्मीर को इसमें दो अलग अलग यूनियन टेरिटरी में डिवाइड कर दिया, एक होगा जम्मू एंड कश्मीर और दूसरा होगा लद्दाख। तो यहाँ पे बोला कि इंडियन जो पॉलिटी इसको बहुत क्रुशियली यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया है। यहाँ पे बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी को नहीं किया गया, बहुत सारे यहाँ पे बहस हुई, आर्गुमेंट्स भी हुई। तो ये भी बोला गया कि ये जो स्टैंडिंग कमेटी है या सिलेक्शन कमेटी, उसमें से कुछ भी यहाँ पे उन लोग के विचारधारा यहाँ पे नहीं लिया गया है। तो ये भी देखा जाए कि अगर हम लोग फ्रॉम द हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू देखें कि जम्मू कश्मीर जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ये फॉर्म हुई थी 1951-52 में। तो 19 जो आर्टिकल 370 ये बोला गया कि तो ये एक टेम्पोररी आर्टिकल है और इसको हटाने के लिए
कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली प्रेसिडेंशियल एक रूल के तहत इसको हटाया जा सकता है आर्टिकल 370 को, लेकिन इसके लिए बेसिकली जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की अप्रूवल लेना जरूरी है। लेकिन क्या हुआ कि 1957 में ये कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ये डिसॉल्व हो गई थी, तो उसके हिसाब से कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की अगर यहां पे मंजूरी नहीं होगी तो बिल हटेगा नहीं। तो जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ही नहीं रहेगी तो ये बिल ऑलमोस्ट परमानेंट टाइप की हो गई थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि लास्ट ईयर जो बीजेपी और पीडीपी जो कश्मीर में रूल करती थी, एक कोलिशन गवर्नमेंट बना के, ये बीजेपी ने अपना समर्थन वापस ले लिया, तो ये टूट गई। तो उसके बाद जो वहां पे गवर्नर सत्यपाल मलिक उनके वो रूल करते, गवर्नर रूल चल रहा था वहां पे। तो उसके बाद आर्टिकल 367 के तहत यह बोला गया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को रिप्रेस करेगी जो लेजिस्लेटिव असेंबली, और अगर लेजिस्लेटिव असेंबली वहां पे नहीं होगी तो जो वहां पे रूलिंग करे तो उसकी अप्रूवल लेनी जरूरी है टू रिमूव 370। तो उसके हिसाब से जब ये मिल गया तो गवर्नर से अप्रूवल मिल गया और प्रेसिडेंट ने एक गैजेट जारी कर दी, उसके हिसाब से आर्टिकल 370 को वहां पे हटा दिया गया। तो इसके हिसाब से ये आर्टिकल 370 हमने कई बार डिस्कस कर चुके हैं, तो आप अगर चाहे तो हमारे पुरानी जो लेक्चर्स है लास्ट वीक के देख सकते हैं, बहुत बार इसको डिटेल में डिस्कस किया। तो यहाँ पे ये भी एक बोला गया है कि वहां पे जो पॉलिटिकल लीडर्स को एक नजरबंदी करके रखा हुआ है कश्मीर वैली के अंदर, और जो लोकल वहां पे लोग हैं, लोकल पॉपुलेशन है, उनको भी वहां पे एक बंदी करके रखा है, वहां पे जो उनके साथ पूरी दुनिया के कम्युनिकेशन लगभग बंद सी है। तो ये भी कुछ सोचने वाली बात है फ्रॉम इस बार बिल्स के तहत। तो कुछ कुछ जो पॉजिटिव पार्ट भी हुई है और जो अलग अलग फैक्टर्स यहाँ पे डिस्कस किए गए। पहली फैक्टर्स जो है कि पार्लियामेंट में मेनली तो डिस्कस होती है, डिबेट होती है, और जो अलग अलग मेजर्स पब्लिक गुड के लिए यहाँ पे डिस्कशन वगैरह होते हैं, लेकिन ये पार्लियामेंट में काम नहीं होता है। पार्लियामेंट में एक्चुअली क्या होना चाहिए कि एक एग्जीक्यूटिव लीडरशिप होना चाहिए, ताकि यहाँ पे जो क्रिटिसिज्म वगैरह हो या डिबेट वगैरह हो उसको कम से कम किया जा सके और इसका इंप्लीमेंट किया जा सके। और यहाँ पे ये बोला है कि जो लीगल इक्वलिटी ऑफ सिटीजन्स यहाँ पे मेंटेन करना चाहिए, ताकि यहाँ पे जो अलग अलग क्रूशियल हिसाब से जो ये बोला गया कि आर्टिकल 370 हटाया गया, 35A हटाया गया, शहरी या कम्युनिटी के जो प्रोविजंस ये खत्म कर दिए, तो उसको मॉडिफिकेशन करना चाहिए। और अलग अलग जो सिस्टम है जैसे कि नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसके हिसाब से प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स अमेंडमेंट भी इसको भी रिक्राफ्ट करनी चाहिए थी यहाँ पे। तो थर्ड जो पॉइंट है यहाँ पे ये बोला गया कि यहाँ पे जो सर्विलियंस और अलग अलग सिस्टम को स्ट्रेंथन करनी चाहिए, और जो स्टेट को यहाँ पे यूएपीए जो अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, इसमें पार्टिसिपेट करनी चाहिए, ताकि ये सबसे ज्यादा इजीली इंप्लीमेंट किया सके और क्राइम को रोका जा सके। और फोर्थ पॉइंट जो है यहाँ पे ये बोला कि राइट टू इंफॉर्मेशन बिल में यहाँ पे ये बोला गया कि सरकार ने सारे जो यहाँ पे कमांड अपने हाथ पे रखा है, तो इससे बेसिकली क्या होगा, एक इंस्टीट्यूशनल हायरार्की होगी यहाँ पे जो की पोजीशन को डिमोट किया जा सकता है, और यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी भी यहाँ पे मौजूद रहेगी। तो ये यहाँ पे बोला गया फोर्थ पॉइंट में। तो यहाँ पे ये बोला गया कि यहाँ पे जो एक चीज देखने को मिली, यहाँ पे लैक ऑफ कंपोजिशन और फंक्शनिंग का यहाँ पे कमी दिखाई दिया। तो उसके हिसाब से ये बोला गया कि ऑपोजिशन ने पहले क्या होता था कि कभी भी जब बिल्स इंट्रोड्यूस होते थे, तो इस बार जब पार्लियामेंट सेशन में बिल इंट्रोड्यूस पूरा प्रोफेशनली हुआ, इसमें टाइम एकदम बिल्कुल जाया नहीं किया गया था। लेकिन पहले जब जमाने में ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग होते थे, इतने बिल्स पारित नहीं होते थे। तो इसमें क्या होता था कि ऑपोजिशन हमेशा ही वहां से बॉयकॉट करती थी हाउस से, और बिल चल नहीं पाता था, आगे नहीं बढ़ जाती थी, लैप्स होती थी, रिपीटेडली एक ही बिल चलता रहता था कई सालों तक। तो इसमें ये बहुत ही इफेक्टिव ये हुआ, और इसमें इसके जो रेस्पॉन्सिवनेस इसमें यूज किया गया। तो इसके हिसाब से ये देखा गया कि पार्लियामेंट में जो वॉइस ऑफ डेमोक्रेसी को यहाँ पे इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया, और उसमें पार्लियामेंट ने अपने ग्रिप के तहत इसको यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया। तो ये डेमोक्रेसी के लिए अच्छी बात है, बहुत ज्यादा बिल्स इस बार पास हुई। लेकिन एक बात है कि ये बिल्स की इंप्लीमेंटेशन इस तरह होनी चाहिए ताकि जितने भी सिटीजन है उनकी डेमोक्रेसी यहाँ पे वायलेट ना हो। नेक्स्ट जो आर्टिकल है बेस्ड ऑन जो हांगकांग के प्रोटेस्ट रिलेटेड, तो वहां पे दिखाया गया, आप देख सकते हैं लाखों लोग जो हांगकांग में प्रोटेस्ट के लिए उभर पड़े थे। तो यहाँ पे पुलिस ने कर्फ्यू वगैरह लगा के उन लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश की थी। ये हांगकांग का एक पिक्चर है। तो देखते हैं कि हांगकांग जो है ये चाइना में किधर है। तो चाइना के जो ईस्ट
और साउथ जो एरिया में यहाँ पे देख सकते हैं एक छोटा सा एरिया है चाइना। चाइना दुनिया की थर्ड सबसे बड़ी कंट्री है। तो ये एक टेरिटोरी है जो सेमी ऑटोनोमस है, मतलब चाइना के भी यहाँ पे रूल चलते हैं और यहाँ पे खुद के रूल भी चलते हैं, खुद के यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन है, खुद के फ्लैग्स है, सेम है यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे जो प्रोटेस्ट हो रहा है बेसिकली ये बोल रहा है कि यहाँ पे एक्स्ट्राडिशन किया जा रहा है कि कोई भी जो यहाँ पे रिपोर्टर है उसने अगर सपोज मेनलैंड चाइना से रिलेटेड कुछ टॉपिक को यहाँ पे क्रिटिसाइज किया या टॉपिक को यहाँ पे उठाया तो उनको एक्स्ट्राडिट करके जो मेनलैंड चाइना में उनकी पनिशमेंट होती थी। तो उसके हिसाब से क्या होते रहा कि चाइना अपना जो दबाव हांगकांग के ऊपर बढ़ाते जा रही थी। अगर देखा जाए कि हांगकांग में पहले तो ब्रिटिश राज चल रहा था, बाद में ब्रिटिश ने इसको चाइना के पास सौंप दिया था। तो ये देखा गया है कि हांगकांग में 2 महीने पहले से ये जो प्रोटेस्ट वगैरह ये सब चलते जा रहा है, तो इसमें एक्स्ट्राडिट करके यहाँ के जो प्रेस फ्रीडम या उनको खत्म किया जाता है और उनको उस ट्रीटी के तहत मेनलैंड चाइना में भेज के पनिश किया जाता था। लेकिन ये जो पब्लिक की जो एंगर यहाँ पे होने लगी, लाखों लोग, जो अगर देखा जाए हांगकांग की पूरा पॉपुलेशन ही लगभग जो है 75 लाख के आसपास है, उनमें 75 लाख में से लगभग 10 लाख जो पॉपुलेशन है, 10 लाख पॉपुलेशन से प्रोटेस्ट करने के लिए ही सड़कों पे उतर रही थी। तो आप इससे समझ सकते हैं कि ये कितना एक पब्लिक एंगर वहां पे दिखाई दिया था। तो इसमें क्या होगी, वहां पे इकोनॉमी भी इफेक्ट हुई यहाँ पे और पॉलिटिकल क्राइसिस भी यहाँ पे स्टार्ट हो गई थी। तो पुलिस ने यहाँ पे क्या बहुत सारे टैक्टिक्स यूज करके प्रोटेस्ट को कंट्रोल करने की कोशिश की। उसके हिसाब से वहां पे फायर गैस के बम छोड़े गए, तो वहां पे रबर बुलेट भी छोड़े गए और बहुत सारे लोगों को वहां पे अरेस्ट किया गया। और जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी यहाँ पे हिट हुई थी और अलग अलग जो प्रोफेशंस के लोग हैं जैसे कि टीचर्स, रॉयल्स या वर्कर्स, उन लोग भी प्रोटेस्ट करने के लिए आगे बढ़ के आ गए थे। तो यहाँ पे ये बोला गया कि इसके हिसाब से वहां के जो ट्रांसपोर्टेशन में भी इफेक्ट हुई थी, क्योंकि जो प्रोटेस्टर्स है बेसिकली वहां पे लेजिस्लेटिव काउंसिल बिल्डिंग में या एयरपोर्ट के अलग अलग जगह पे भी वहां पे उन लोग रायट करते थे, जो उसके वजह से अलग अलग फ्लाइट्स कैंसिल भी हुई थी वहां पे। तो यहाँ पे ये बोला गया कि ये एक्स्ट्रेडिशन बिल जो है ये उनके लिए अच्छा नहीं है। तो यहाँ के हांगकांग के जो चीफ एग्जीक्यूटिव है कैरी लैम, तो उन्होंने ये बोला कि ये बिल जो बेसिकली डेड हो चुकी है, जो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि इस बिल की आर्किटेक्ट थी। तो ये बोला कि प्रोटेस्टर्स ये भले ही उन्होंने बोल दिया है कि बिल डेड हो चुकी है, लेकिन इसको ऑफिशियली अभी तक क्विट नहीं किया गया है। तो ये बेसिकली बोला गया कि उन लोग तब तक प्रोटेस्ट नहीं छोड़ेंगे, वो हांगकांग की जो जनता है, जब तक कैरी लैम वो अपने जो पोजीशन से क्विट ना कर दे। और उनके कुछ और भी डिमांड्स है, जैसे कि बिल को पूरी तरीके से ऑफिशियली विड्रॉ करनी पड़ेगी और यहाँ पे जो क्लैशेस है बिटवीन प्रोटेस्टर्स एंड पुलिस उसको खत्म करनी चाहिए और जो भी लोग अरेस्ट हुए हैं उनको अभी छोड़ देना चाहिए और वहां पे रिफॉर्म के लिए एक नई इलेक्टोरल सिस्टम इंप्लीमेंट करा जाना चाहिए। तो ये बोला गया कि प्रोटेस्ट की वजह से मिसेस लैम जो है वो काफी वीक हो चुकी है और चाइना ने ये भी बोला कि चाइना अगर इस पे इंटरफेयर करेगी तो प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि चाइना और हांगकांग गवर्नमेंट दोनों मार चुकी है कि उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी की वजह से हांगकांग की आज ये कंडीशन हो चुकी है। तो बेसिकली यहाँ पे जो एक्स्ट्राडिशन बिल की वजह से एक बहुत ही बड़ी पॉलिटिकल क्राइसिस देख सकते हैं कि ये ब्रिटिश ने जब चाइना के पास हांगकांग को हैंड ओवर किया था, ये सबसे बड़ी प्रोटेस्ट हांगकांग में उसके बाद से ये स्टार्ट हो गई थी। नेक्स्ट जो आर्टिकल है बेस्ड ऑन जो पॉक्सो एक्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो इसमें यह बोला गया कि प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंसेस पॉक्सो, तो 2012 में इसको अमेंडमेंट किया गया था। तो इसके हिसाब से यह बोला गया कि 2019 में इसको फिर से अमेंडमेंट किया गया और इसमें जो भी विक्टिम है जिसमें चाइल्ड को पोर्नोग्राफी या चाइल्ड सेक्सुअल ऑफेंसेस, उनको डेथ पनिशमेंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे बाद में ये जो राज्यसभा में पास हुए, फिर ये लोकसभा में पास होके यहां से पारित हो चुकी है। अभी ये लॉ ऑफ लैंड बनने की कगार पे है। तो इसमें यह बोला गया कि पोर्नोग्राफी का जो डेफिनेशन है, तो चाइल्ड पोर्नोग्राफी यहां पे ये बोला गया कि कोई भी जो बच्चा है, माइनर है, अंडर 18, उन लोग को अगर चाइल्ड पोर्नोग्राफी में इन्वॉल्व किया गया या उनसे अगर चाइल्ड पोर्नोग्राफी करवाएगा तो ये पनिशेबल है और ये एक एग्रीवेटेड सेक्सुअल ऑफेंसेस है, जिससे जो भी ऐसा जुर्म करेगा उनको डेथ सेंटेंस तक भी हो सकता है। और अगर देखा जाए कि डेथ सेंटेंस के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट ने जो एक बिल दिया था, तो वहां पे जो 1983 के जो माची सिंह के केस थे और या देवेंद्र पाल सिंह के जो 2002 के केस थे, वहां पे ये बोला गया कि सुप्रीम कोर्ट ने कि डेथ पेनाल्टी जो है ये रेयर ऑफ द रेयर केस में ही दिया जा सकता है, हर किसी केस में नहीं दिया जा सकता।
तो यहां पे ये बोला गया कि डेथ पेनल्टी अगर दिया गया ये चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज के लिए, तो इसका एक बहुत ही बुरा परिणाम भी देखा जा सकता है, क्योंकि जो भी यहाँ पे जुर्म करने वाले लोग हैं, भले ही अगर बाई चांस वो माइनर हो गए, वो अंडर 18 हो गया और उनसे कुछ जुर्म हो गया और उनको अगर डेथ पेनल्टी मिल गई, तो वो भी बेसिकली एक फैमिली से ही बिलोंग करते हैं, तो उनको अगर डेथ सेंटेंस मिलेगा तो वो फैमिली बिल्कुल तबाह जैसी हो जाएगी। तो इसमें ये बोला गया है। और जस्टिस JS वर्मा कमेटी के तहत ये बोला गया कि निर्भया कांड जो 2013 में दिल्ली में हुआ था, वहां पे जो डेथ पेनल्टी दी गई थी वो जो युवती उनके रेप केसेस के साथ, तो ये बहुत ही अनह्यूमन तरीके से वहां पे इस युवती के साथ रेप केस हुआ था दिल्ली में 2013 लगभग दिसंबर के महीने में। तो उसके हिसाब से यहां पे डेथ सेंटेंस दिया गया था। तो जो लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के 2015 के रिपोर्ट 262 के हिसाब से ये बोला गया है कि डेथ पेनल्टी जो है टेरर के केसेस में ही दिया जाना चाहिए और इसको एबॉलिश करना चाहिए डेथ पेनल्टी को ऐसे केसेस के जरिए। तो ये बोला गया कि जो क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट भी 2018 में ये इंप्लीमेंट हुआ था, लेकिन ये 1.5 साल हो गए यहाँ पे फिर भी डेथ पेनल्टी जो है इसको चेकिंग पे नहीं लिया गया है कि ये डेथ पेनल्टी कितनी होनी चाहिए, उसके हिसाब से देखा जाए तो इसको स्क्रूटनी पे नहीं लिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि जीरो टॉलरेंस पॉलिसी रिगार्डिंग द चाइल्ड रेप जो इसमें बोला गया है, तो इसमें जीरो टॉलरेंस पॉलिसी उन्होंने यहाँ पे अप्रूव किया है। तो यह बोला गया कि इस साल 2019 जो जनवरी से लेकर जून तक लगभग 24,000 से ज्यादा FIR जो दर्ज हुए हैं बेस्ड ऑन सेक्सुअल क्राइम अगेंस्ट चिल्ड्रन, ये दर्ज हुए हैं 24,000 से ज्यादा। अगर 6 महीने में तो देख सकते हैं हर महीने में 4,000 जो केसेस दर्ज होते हैं ऑन द बेसिस ऑफ चाइल्ड सेक्सुअल ऑफेंसेस से। तो ये बोला कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के डेटा जो 2016 के हिसाब से, तो पॉक्सो एक्ट के जरिए जो कॉन्विक्शन है ये लगभग 29.6% है और इसका जो सजा नहीं होती या इसका जो कार्रवाई नहीं होती, इसका रेट बहुत ज्यादा है 89% के हिसाब से। तो इसमें एक क्या होना चाहिए कि ये इंप्लीमेंट करने से पहले 2 महीने का एक ट्रायल होनी चाहिए जिससे इसको कंपाइल किया जा सके। तो इसमें यह बोला कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 60 डेज का एक नोटिस दिया है, 60 डेज को यहां पे लेनी चाहिए स्पेशल कोर्ट को और अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में यहां पे कोर्ट्स खोलनी चाहिए और जो पेंडिंग केसेस है लगभग 100 से ज्यादा पेंडिंग केसेस है उनको यहां पे रिजॉल्व करनी चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला गया है। तो ये बोला गया कि द क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2018 ने जो इंट्रोड्यूस किया था कि डेथ पेनल्टी हो सकती है कोई भी अगर युवती उनकी एज अगर 12 साल से कम हो और उनके साथ अगर रेप किया जा सके। तो पॉक्सो एक्ट के अंदर सेक्शन 42 के अंदर भी यही प्रावधान है कि सेम जो चीज जो 12 साल की कम के एज की जो बच्चियों के साथ अगर रेप हो तो उनके साथ भी डेथ सेंटेंस हो जाएगा। तो यहां पे ये बोला गया है कि ये बेसिकली एक डिस्क्रिपेंसी है और ये जेंडर न्यूट्रल होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी अगर ये सिर्फ ऐसा नहीं कि फीमेल के साथ ही हो, कोई भी अगर लड़का जो अंडर 12 हो उनके साथ भी ऐसे होते हैं जो फेडोफाइल हम समझते हैं कि जो चाइल्ड अब्यूज किया जाता है, तो लड़का और लड़की यहाँ पे दोनों ही विक्टिम होते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स एंड केसेस भी दर्ज हुए हैं। तो यहाँ पे जेंडर न्यूट्रल होनी चाहिए और यहाँ पे एग्रीवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट इसको खत्म करनी चाहिए। उसके हिसाब से जो इंटरकोर्स मतलब आप समझ गए होंगे, उसके हिसाब से यहां पे जो जेंडर न्यूट्रल यहां पे होनी चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि ऐसी जो चाइल्ड अब्यूजेस है ये इनटॉलरेबल है, ये माना नहीं जाएगा, ये जो ह्यूमैनिटी के लिए बहुत ही गंदी एक हरकत है। तो ये एक वल्नरेबल चाइल्ड अफेक्ट उसको संभालने के लिए ताकि चिल्ड्रन सेफ रह सके, उसके हिसाब से ये इंट्रोड्यूस किया गया है। तो ये बिल बेसिकली चाइल्ड एब्यूज को खत्म करने के साथ जो डेथ पेनल्टी इसको ऑब्जर्व किया गया ताकि जो दोषी है उन लोग ऐसा जुर्म करने से पहले 1000 बार सोच सके। तो आज के जो डेटा पॉइंट है यहाँ पे एनालिसिस ये क्या है, ऑलरेडी हम लोगों ने जो फर्स्ट आर्टिकल में ये डिस्कस किया है। तो 2019 के जो बजट सेशन में टोटल 28 बिल्स जो है ये पार्लियामेंट से पारित हो चुके हैं और इनमें ये सबसे 10 सालों में पिछले 10 सालों में सबसे ज्यादा है, यहां पे ये बोला गया है। लेकिन एक भी बिल में कोई भी जो स्टैंडिंग कमेटी पार्लियामेंट्री कमेटी की यहां पे जो एडवाइस वगैरह लिया नहीं गया और एवरेज जो हर बिल पारित हुई इसमें लगभग जो एवरेज डिस्कशन 7.4 आवर्स दोनों ही हाउसेस में ये डिस्कस किया गया। तो ये देखा जाए कि पिछले 10 सालों में ये सबसे ज्यादा है
अगर देखा जाए 2009 में जो विंटर सेशन हुई थी इसमें 10 बिल्स पास हुई थी, और देन 2004 में हुई थी ये लगभग 9 बिल्स के आसपास। देन 2016 के सेशन में, देन 2018 में ये 10 बिल्स हुई थी, देन ये 28 बिल्स। ये 1952 के बाद सबसे ज्यादा ये रिकॉर्ड 28 बिल्स जो दोनों ही सदन में पास हो चुकी है। तो यहां पे ये बोला गया है कि जो बिल्स में जो डिस्कशन है लेस देन 3 आवर्स अगर लोकसभा में हुई तो इसको ब्लू में दिखाया जा रहा है, और अगर रेड में दिखाया जा रहा है कि पार्लियामेंट्री कमेटी ने कितने रेफर किए हैं लोकसभा ने, तो इसको रेड में दिखाया जाए। तो आप देख सकते हैं कि जो 14वां जो लोकसभा के सेशन में यहाँ पे जो सिर्फ लगभग ये जो है लगभग कितनी 12% ही ऐसे बिल्स में जो 3 घंटे से कम से डिस्कस हुई थी। 15वें में लगभग 20% बिल जो 3 घंटा से कम डिस्कस हुई थी, और मतलब जितने भी बिल्स पास हुए उसमें से 20% इन लोकसभा। और ये लगभग जो 16वें में लगभग ये 30% के 30% हाँ नहीं हो 28% के आसपास होगा। और इस बार जो लोकसभा में लगभग आप देख सकते हैं 55% जो होगी, 55% जो बिल्स पास हुई उनमें से डिस्कशन लेस देन 3 आवर्स की थी। मतलब जो बिल एक बिल लोकसभा से पास हुई उनमें लेस देन 3 आवर्स जो 55% बिल लेस देन 3 आवर्स के टाइम में डिस्कस हुई है। और जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का अप्रूवल यहाँ पे लिया गया, तो रेफरेंशन लिया गया एकदम ही ना के बराबर है, बहुत ही कम है। यहाँ पे रेड में ये दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे बिल यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि लोकसभा और राज्यसभा में यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव बिजनेस में कितने बिजनेस में यहाँ पे टाइम कंज्यूम है, टाइम डिस्कशन हुआ है। तो देखा जा सकता है कि यहाँ पे 46% जो है जो लेजिस्लेटिव बिजनेस में यूज हुआ है, यहाँ पे 51% राज्यसभा में यूज हुआ है। डिबेट्स के दौरान लगभग जो 20% टाइम जो लोकसभा में यूज हुआ है, और 20% से ज्यादा लगभग 25% जो डिबेट्स में राज्यसभा में यूज है, क्योंकि राज्यसभा में बिल पारित होने में प्रॉब्लम होती है। वहां पे जो रूलिंग गवर्नमेंट है वहां के जो मेंबर्स कम होते हैं वहां पे। तो फाइनेंशियल बिल्स में लगभग 20% यहाँ टाइम कंज्यूम हुआ है फॉर लोकसभा। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो और राज्यसभा में फाइनेंशियल बिल में डिस्कशंस कम हुई थी, और अगर क्वेश्चंस के मुकाबले दोनों में इक्वल ही क्वेश्चंस हुए थे, लगभग 5% के आसपास, और अदर्स में 5% से भी कम। तो आप लोग ये कैलकुलेट अगर ब्लू सारे ब्लू के जो डेटा है उसको कैलकुलेट कर लेंगे तो ये सभी ब्लू भी 100 होंगे, रेड भी 100 होंगे। तो इसके हिसाब से ये परसेंटेज के हिसाब से यहाँ पे दिखाए गए 46 मतलब 46% है यहाँ पे बेसिकली। तो यहाँ पे ये बोला कि जो टाइम टेकन यहाँ पे बोला गया कि कितना टाइम लिया गया है। तो सबसे ज्यादा जो हम देख सकते लोकसभा और राज्यसभा में, तो JN कश्मीर जो जम्मू एंड कश्मीर के जो लोकसभा रिजर्वेशन अमेंडमेंट बिल, इसमें लोकसभा में लगभग कितने हम देख सकते हैं 3.5 घंटे से ज्यादा, और राज्यसभा में काफी टाइम लग गया था। मुस्लिम वुमेन प्रोटेक्शन बिल में लगभग 5 घंटे से ज्यादा राज्यसभा में लग गया था, और लगभग 5.5 घंटा उतना ही ज्यादा जो लोकसभा में लग गया था। तो मेडिकल कमीशन बिल में राज्यसभा में देख सकते कि 5 घंटे लग गए थे, और जो लोकसभा में 6-6.5 घंटे तक का टाइम लग गया था। कुछ बिल बहुत ही कम समय में पारित हो गए थे, लेकिन सबसे जो कंट्रोवर्शियल बिल्स है उस पे देख सकते हैं सबसे ज्यादा टाइम यहाँ पे लग गया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो एक्स एक्सिस में लोकसभा में और वाई एक्सिस में राज्यसभा में यहाँ पे मेंशन किया गया। तो आपको यहाँ पे डेटाज याद नहीं रखने हैं, ओवरऑल याद रखनी चाहिए कि ओवरऑल यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या डिस्कस किया गया है। तब आप लोग यहाँ पे इसके जो डेटा को कुछ भी आप याद रखें उसको रिलेट करके एनालिसिस कर सके, तो आपके जो क्वेश्चंस आंसर जो है बहुत मैच्योर हो जाएंगे। इसीलिए हम डेटा एनालिसिस को कभी भी नहीं छोड़ते, क्योंकि वो आपको एक आइसिंग की तरह काम करेगा। आप जो भी आंसर लिखेंगे उसमें अगर डेटाज यहाँ पे मेंशन करेंगे और उसको एनालिसिस करेंगे तो एग्जामिनर को भी अच्छा लगेगा कि ये जो स्टूडेंट है उनके कॉन्सेप्ट सारे क्लियर है। तो डेटा पॉइंट्स को हम लोग जो रोज एनालिसिस करते हैं उसका मोटिव यही है। तो आज के द हिंदू एडिटोरियल में बस इतना ही। अगर आप लोगों को हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। हम एक बिल्कुल ही नए यूट्यूब चैनल है, तो आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा मोटिवेट करेगा हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए स्टडी राइज। और एक अनाउंसमेंट कि आज हम लोग और एक द हिंदू के करंट अफेयर्स शुरू करने वाले हैं, शाम तक ये अपलोड हो जाएगी। तो हम यही सोचेंगे कि आप लोग द हिंदू एडिटोरियल में जितना प्यार देते हैं उसको भी उतना प्यार देके एक्सेप्ट कर लेंगे। सो प्लीज वॉच स्टडी राइज।